5 ऐसे सॉलिड रीजन बताने वाला हूँ कि आपको क्यों सैमसंग गैलेक्सी बुक 5 को जरूर खरीदना चाहिए। नंबर 1, इसके साथ S पेन मिलता है जो कि काफी ज्यादा यूजफुल रहता है। नंबर 2, इसका डिजाइन काफी ज्यादा स्लीक है और इसकी ना सारी बॉडी मेटल की है, तो आपको एक प्रीमियम और एक तगड़ी सी फिनिशिंग देखने को मिलती है। अब ऐसे एक प्रीमियम कैटेगरी का लैपटॉप है। नंबर 3, इसके अंदर हमें सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलता है 15.6 इंचेस का। हाँ, मूवीज देखने में काफी ज्यादा मजा आएगा। नंबर 4, गैलेक्सी AI के सारे फीचर मिलने वाले हैं और हाँ, AI के सारे फीचर एक डेडिकेटेड बटन को दबा के लॉन्च हो जाते हैं। रियल टाइम ट्रांसलेशंस, लाइव कैप्शंस और हाँ, सर्कल टू सर्च सारे फीचर्स मिलने वाले हैं। नंबर 5, प्रोसेसर काफी ज्यादा पावरफुल है और इसकी बैटरी इतनी तगड़ी है कि आपको 31 आवर्स तक का प्लेबैक टाइम देखने को मिल जाएगा। हाँ, रात से सुबह हो जाएगी पर लैपटॉप ऑफ नहीं होगा। बाइंग लिंक आपको यहाँ कहीं आसपास मिल जाएगा।